साडी पंजाबी रसोई विच तुहाडा स्वागत है। अज आपां भुन्ने छोलियां तो एक सीरा तैयार करांगे। इनू सीरा भी कह सकदे हो, इनू एक कफ सूप भी कह सकदे हो, क्योंकि छिक्कां जुकाम गला खराब जिहड़ा होवे इहदे नाल बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो बहुत वधिया सेहत वास्ते बच्चों नूं भी दे सकदे हो, बेबी फूड विच बजुर्गां नूं भी दे सकदे हो, तो कोई बीमार आ उन्होंने भी दे सकते हो। छोलियां दा सीरा बनाउण लई आपां एक कौली छोले लै आ, इहदे विच आपां चारे मगज पावांगे, थोड़ी जी आपां एक पीस दालचीनी दा लिया है, ये आपां कसकस काली मिर्च ते बादाम ये आपां सौगी लईए, ये गुड़ इन्हां नूं गुड़ सौगी बादाम कसकस काली मिर्च इन्हां नूं आपां 2 घंटे पहलां भिओं दांगे। बादाम ते सौगी इसलिए भिओए आ क्योंकि थोड़ी जी गर्मी है, इन्हां दा थोड़ा जिहा जिहड़ी गर्माहट आ दूर हो जाएगी, तो जिहड़ी कसकस है वो पीसन च आपां नूं आसानी हो जाएगी, थोड़ी जी फुल जाएगी। तो गुड़ दा आपां जिहड़ा सिरप बनाउणा है, तो आपां 2 घंटे हो गए, हुण आपां जिहड़ा सारा समान है अपना भिओया होया असीं आपां इस विच पावांगे। हुण आपां कसकस काली मिर्च बादाम पा लिया, ये आपां किशमिश पावांगे, दालचीनी का पीस ये धो के लिया है सारा समान, तो ये आपां सारा समान पा के इन्हां नूं आपां मोटा मोटा पीसांगे, बहुत ज़्यादा बरीक नहीं करांगे। तो आपां सारा समान पी लांगे। तो इहदे विच आपां एक छोटी चम्मच सौंफ, इन्हां टेस्ट भी वधिया आवेगा, थोड़ी जी ठंडी भी ये चीज़ां नूं बैलेंस करेगी, तो थोड़ी जी अजवाइन हाजमे वास्ते बहुत वधिया हुंदी है। तो जिहड़े छोले सी आपां चंगी तरह साफ कर लए सी, ते आपां छिलका नहीं उतारिया, उंज आपां देख लए सी, ते आपां इन्हां दा आपां नूं ग्राइंड करांगे। आपां बहुत ज़्यादा बरीक नहीं ग्राइंड करांगे, आपां इधर अपना दूजा समान भी ग्राइंड हो गया है। तो आपां हुण आपां एक लोहे की कढ़ाई रखांगे, कढ़ाई नूं गर्म करके आपां जिहड़े छोलियां नूं ग्राइंड कीता है उन्हां नूं पा के 2 ਤੋਂ 3 मिनट भुनना है, क्योंकि ये पहलां ही भुने हुए आ, इन्हां नूं ज़्यादा भुनण दी लोड़ नहीं गी। तो इम्यूनिटी बूस्टर भी है, अपनी इम्यूनिटी भी इहदे नाल, क्योंकि छिक्कां मार मार के जुकाम नाल अपनी इम्यूनिटी है जिहड़ी वो थोड़ी जी लो हो जाती है, इहदे नाल अपनी इम्यूनिटी भी स्ट्रोंग होएगी। तो हुण आपां इहदे विच शुद्ध देसी गां दा 2 चम्मच घी पावांगे, 2 छोटे चमच ही आपां लए आ, फिर आपां बाद च देख लांगे लोड़ अनुसार आपां जे थोड़ा जिहा होर चाहीदा होया, क्योंकि इहदे विच आपां घिओ दी वरतों बहुत घੱਟ कर रहे हैं। तो तुहाडे कोल देसी घिओ नहीं हैगा, तुसीं तिलां दा तेल 2 चम्मच, मूंगफली का तेल, नारियल का तेल कोई भी वरतों कर सकते हो, पर बाजार का ना वरतों करियो, क्योंकि फिर फायदा नहीं, रिफाइंड विच तां बिल्कुल नहीं बनाउणा। हुण आपां जिहड़ा पेस्ट सी अपना वो पावांगे, विच आपां मगज पा लांगे, मगज आपां धो के लै आ। तो जे तुसीं किसी बजुर्ग जां बेबी फूड च दे रहे हो, फिर तुसीं मगज भी पी लो अपने। तो इहदे विच आपां हल्दी पावांगे 2 छोटे चम्मच, हल्दी नाल अपना गला भी साफ होएगा, तो जिहड़ी कफ वगैरह है खांसी है थोड़ी बहुती वो भी ठीक होएगी, क्योंकि आपां इम्यूनिटी लई ते छिक्कां लई आपां ये सीरा तैयार कर रहे हैं। इनू आपां सीरा भी कह सकते हैं, इनू आपां एक सूप भी कह सकते हैं, जो भी कह लो। तो आपां 4 कौलियां पानी दियां पाईयां, ते उन्हां विच आपां गुड़ पा के उन्हां नूं गर्म कर लिया सी, ते आपां भुन के लै लिया सी। ते इहदे विच आपां हौली हौली वो गर्म ही पाउणा है पानी गुड़ वाला। गुड़ तुसीं अपनी लोड़ अनुसार वध घट कर सकते हो, मैं बहुत ज़्यादा घट की वरतों की है। तो ये गुड़ पा के आपां हौली हौली करांगे, ताकि अपनियां गुठलियां ना सीरे विच भी बच जाण। तो हौली हौली पा के आपां इनू तैयार करांगे। ये बहुत ही स्वाद ते बहुत ही वधिया बनता है। तुसीं ये लोढ़े वेले आपां कहने जिन्हों आपां लंच टाइम जां दोपहर वेला कहा जाता है, उहदे विच भी तुसीं खा सकते हो। अगर तुहानूं ज़्यादा छिक्कां जुकाम आ, तुसीं रात नूं ये खा लो, उत्तों गर्म दुध पी लो, तो आपदा चुप करके पै जाओ। इनू खा के जां लैके उत्तों पानी नहीं पीना हुंदा, ठंडे पानी तो बिल्कुल नहीं वरतों करनी, 1 घंटे बाद तुसीं नॉर्मल पानी लै सकते हो। हुण आपां इनू लगातार हिलाउंदे रहांगे, इनू आपां घट गैस ते ही हिलाउणा है, बहुत ज़्यादा तेज़ गैस नहीं आपां करनी। तो हौली हौली ये बनता रहेगा। तो तुसीं किसी नूं भी, किसी बजुर्ग नूं भी दे सकते हो, कोई बीमार व्यक्ति उन्होंने भी दे सकते हो, इनका कोई बिल्कुल नुकसान नहीं हैगा। जे कोई दलिया खिचड़ी नहीं खाता, तुसीं ये सीरा बना के दे सकते हो।
ਇਹ ਜੀ 10 ਤੋਂ 12 ਮਿੰਟ ਲੱਗਦੇ ਇਹਨੂੰ ਬਣਾਉਣ 'ਚ, ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇੱਕ ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੁਆਰਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਇੱਕ ਹੋਮ ਰੈਮਡੀ ਹੈ। ਤੇ ਆਪਾਂ 1 ਚਮਚ ਘਿਓ ਹੋਰ ਪਾਵਾਂਗੇ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਘਿਓ ਥੋੜਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਘੀ ਦੀ ਵੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਘੀ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਘਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਵੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰੋ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਘੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਘਰ ਦਾ ਹੀ ਵਰਤੋ। ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਾਰੀਅਲ ਤੇਲ, ਮੂੰਗਫਲੀ ਦਾ ਤੇਲ, ਤਿਲਾਂ ਦਾ ਤੇਲ, ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਰਤ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਪਰ ਪਿਓਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ ਲੋਹੇ ਦੀ ਕੜਾਈ ਜਾਂ ਸਟੀਲ ਦੀ ਕੜਾਈ 'ਚ, ਐਲੂਮੀਨੀਅਮ ਦੀ ਕੜਾਈ 'ਚ ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਹਿਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਬਣ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ 5 ਮਿੰਟ ਰੱਖ ਕੇ ਵੀ ਹਿਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣਾ ਆਪਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੀ ਕੜਾਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰਮ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਕਿ ਥੱਲੇ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਰਾ ਹੈ ਉਹ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਕਾਜੂ ਬਦਾਮ ਪਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਸਜਾਵਾਂਗੇ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਦੇਖਣ 'ਚ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕੜਾਹ ਦੀ ਸ਼ੇਪ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੇ ਪਾਣੀ 1 ਕੌਲੀ ਘੱਟ ਕਰ ਲਓ ਤੇ ਇਹ ਕੜਾਹ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਸੀਰਾ ਸੂਪ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਆਪਣਾ ਸੀਰਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਦੇਖਣ 'ਚ ਹੀ ਕਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਖਾਣ 'ਚ ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੇਸਟੀ ਸੀ। ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ।